हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Vivo X90 एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है ना आपको कुछ कन्फर्मेशन यहाँ पे कर लेनी है। देखिए आपका जो है ना आपको ये चेक करना है आपके स्टेटस बार में जो ब्लूटूथ होता है, अगर ये आपका ब्लूटूथ किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा ना तो आपके स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, तो आपको ब्लूटूथ अगर कनेक्टेड है तो इसे बंद कर देना है। ठीक है, एक काम और चेक करना है कि आपको यहाँ पर अपने मोबाइल फ़ोन का साइलेंट मोड अगर एक्टिवेट है तो आपको साइलेंट मोड से अपने फ़ोन को हटा देना है। साइलेंट मोड पे एक्टिवेट रहने से भी आपके स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, यहाँ पर एक चीज़ और चेक करनी है कि आपके फ़ोन का स्टेटस बार में जो एयरप्लेन मोड होता है, अगर ये आपका चालू है ना तो आपके स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आएगी। ठीक है, तो इसे भी आपको बंद कर देना है। ठीक है, एयरप्लेन मोड को। और यहाँ पर एक चीज़ और चेक करनी है कि आपके फ़ोन का ये जो डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग होती है, अगर ये भी चालू है ना तो इससे भी आपके फ़ोन की स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग को ही बंद कर देना है। अगर आपको स्टेटस बार में डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग नहीं मिलती है तो आपको करना क्या है, आपको ना मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये साउंड एंड वाइब्रेशन पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड ये डू नॉट डिस्टर्ब की सेटिंग मिलेगी, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको डू नॉट डिस्टर्ब के ऑप्शन के सामने बटन अगर आपका चालू है, ब्लू कलर में बटन चालू है तो इसे ब्लैक कलर में ऑफ कर देना है। तो ये मैंने आपको ना दो तरीके बता दिए डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग को बंद करने के। ठीक है, अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। कभी भी अगर आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम होती है तो फ़ोन को रीस्टार्ट करना है। कैसे करेंगे, मोबाइल फ़ोन के साइड में जो पावर बटन है इसे उंगली से दबा के रखना है। तो इससे क्या होगा, आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज ओपन होगा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए मोबाइल फ़ोन हैंग करता है, स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी समस्याएं जो है वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से। एक बार जो है रीस्टार्ट ज़रूर कीजिए। अब दोस्तों इसके बाद आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सिस्टम यहाँ पे चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि मोबाइल फ़ोन के हमारा सिस्टम का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं चलता है। तो सिस्टम अपडेट ना होने की वजह से भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम्स आने लग जाती है। तो आपके मोबाइल फ़ोन का सिस्टम अपडेटेड है या नहीं, आपको कैसे चेक करना है, इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट चालू करना है। इसके बाद मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज चालू करना है। इसके बाद आपको नीचे की साइड में ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा सिस्टम अपडेट का, इसे टैप करना है। इसके अंदर अगर आपको कोई भी अपडेट का बटन या फिर डाउनलोड एंड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देगा तो उसे आपको टैप करना है। आपके फ़ोन का सिस्टम अपडेट हो जाएगा तो आपके फ़ोन की जो स्पीकर की साउंड की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पर दोस्तों आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको अपने फ़ोन को रीसेट कर देना है। मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है अगर आपको ज़रूरत लगती है, तभी आपको रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना। ठीक है, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसके अंदर आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करेंगे तो आपका मोबाइल फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को फैक्ट्री रीसेट करने से पहले ना दो बातें ध्यान रखनी है। पहली बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है वो सारा डेटा आपको किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लेना है। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले कर लेने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने प्रोसेस बताए हैं सारे यूज़ करने हैं तो आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी अगर आपकी स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना आपके एरिया के पास में, तो वहाँ पर आपको जो है सर्विस सेंटर चले जाना, अपने फ़ोन को दिखा देना है। हो सकता है कि आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। ठीक है, क्योंकि मैंने आपको जितने भी प्रोसेस बताए हैं ना सारे मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर सॉफ्टवेयर की कमी की वजह से अगर स्पीकर की साउंड में प्रॉब्लम आ रही है तो आपको जो है ना अपने ये मेरे बताए हुए मेथड से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अदरवाइज़ आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।